गुड मॉर्निंग गर्ल्स। आज हम संक्रामक रोगों की श्रृंखला में काली खांसी या whooping कफ के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। पिछली कक्षाओं में हमने ट्यूबरक्लोसिस और डिप्थीरिया के बारे में जानकारी प्राप्त करी थी और जब हमने डिप्थीरिया के बारे में पढ़ा था वहाँ पर हमने उसके टीकाकरण के लिए जो टीकों की बात करी थी उसमें हमने कहा था कि DPT का टीका लगाया जाता है। DPT में D फॉर डिप्थीरिया, T फॉर टिटनस टॉक्साइड और P जो है इसमें वो आपका whooping कफ या पर्ट्यूसिस कहलाता है। अर्थात काली खांसी को ही हम पर्ट्यूसिस भी कहते हैं, काली खांसी को ही हम whooping कफ भी कहते हैं। इसके साथ साथ काली खांसी को हम कुकर खांसी भी कहते हैं। चाइना में इसे 100 दिन वाली खांसी कहा जाता है। ठीक है, तो ये सभी एक ही प्रकार के रोग हैं, नाम सिर्फ अलग अलग हैं। ये जो रोग है वो छोटे बालकों में अधिक होता है और जिनकी उम्र 5 वर्ष से कम होती है। नवजात शिशुओं के लिए ये जानलेवा भी साबित हो सकता है, यानी उनकी मृत्यु हो जाती है। विकसित और विकासशील सभी राष्ट्रों में यह रोग पाया जाता है। हालांकि इसका टीका निकलने के बाद, पर्ट्यूसिस के टीके के आविष्कार के बाद इस रोग में काफ़ी कमी आई है, लेकिन फिर भी आप इसको देख सकते हैं। आज भी हमारे यहाँ पर इंडिया में भी काफ़ी रोगी आपको इसके मिल जाएंगे। इसका जो प्रसार है वह मानव रोगी और रोगवाहक द्वारा होता है, यानी रोगी के सीधे संपर्क द्वारा दूषित पदार्थ, बर्तन, वस्त्र और उसके उपयोग में ली गई अन्य चीजों के प्रयोग में लेने पर यह रोग फैल सकता है। ठीक है, बोर्डेटेला पर्ट्यूसिस। ये जीवाणु भी 3 प्रकार के होते हैं, जिनमें से बोर्डेटेला पर्ट्यूसिस तथा बोर्डेटेला पैरापर्ट्यूसिस, 2 जो प्रकार हैं इसके, बोर्डेटेला पर्ट्यूसिस और बोर्डेटेला पैरापर्ट्यूसिस, ये बच्चों में काली खांसी फैला सकते हैं। और जो तीसरी जाति होती है इसकी, वो पशुओं में श्वसन संबंधी रोग का प्रसार करती है। बोर्डेटेला पर्ट्यूसिस के जीवाणु श्वसन मार्ग के श्वास नली, ब्रोंकाई और ब्रोंक्यूल्स में प्रवेश करती है और वहां के उपकला उत्तक यानी आच्छादक उत्तक की सतह पर आक्रमण करते हैं और वहां पर घाव उत्पन्न कर देते हैं। प्रारंभ में तो काली खांसी सामान्य सर्दी जुकाम की तरह ही दिखाई देती है, लेकिन 8 से 10 दिन बाद यह उग्र रूप धारण कर लेता है। बहुत ज़्यादा ये उग्र हो जाता है, जिससे रोगी को खांसी के दौरे आने लगते हैं और कई बार उससे मूर्छा भी आ जाती है, यानी फिट्स आने लगते हैं या बेहोशी आने लगती है। छोटे बालकों में इस खांसी के कारण खांसते समय एक विचित्र सी आवाज़ हुप हुप निकलती है, और जैसा कि कुत्तों को भी भौंकते समय आपने देखा होगा, उनके वहाँ से भी आपको इस प्रकार के आवाज़ होता है कि वो हुप की आवाज़ उसमें से निकल रही है, और इसी विचित्र आवाज़ हुप के कारण इसे whooping कफ कहा गया है और इसी के कारण इसको कुकर खांसी भी कहा गया है। जहाँ तक इसका जो इंक्यूबेशन पीरियड है, जो इसका उद्भवन काल है, वो 7 से 14 दिनों का होता है, लेकिन कई बार यह 4 से 21 दिन का भी हो सकता है। कुछ केसेस के अंदर यह 42 दिन का भी पाया गया है, लेकिन सामान्यतया यह 7 से 14 दिन का होता है। इसके जो होस्ट फैक्टर्स हैं, यानी पोषक के जो कारक हैं, तो यह रोग जैसा कि मैंने बताया अधिकांशतः छोटे बालकों को होता है, जिनकी उम्र 5 वर्ष से कम होती है। नवजात शिशुओं और 6 माह के बालकों को यह रोग ज़्यादा
हानि पहुंचाता है या परेशान करता है, जिससे उनकी मृत्यु भी हो सकती है। बालकों की अपेक्षा बालिकाएं जो हैं वो इस रोग की ज्यादा शिकार होती हैं और इसकी जो डेथ रेट है वो है 1.6%, यानी 100 में से 1.6 बच्चों की मृत्यु काली खांसी के कारण हो जाती है और 20% तक बच्चे हैं जो इससे ग्रसित होते हैं वो निमोनिया से ग्रसित हो जाते हैं और 15% जो शिशु हैं उनमें ये अन्य स्वास्थ्य संबंधी आपको उनमें कॉम्प्लिकेशंस दिखाई दे सकते हैं। जहाँ तक इसके संक्रमण काल की बात है, इंक्यूबेशन की बात है, तो लक्षण उत्पन्न होने से 6 दिन पूर्व से 3 सप्ताह तक, ठीक है। तो इसका जो संक्रमण काल है वो लक्षण उत्पन्न होने के 6 दिन पूर्व से, यानी 6 दिन बाद इसके लक्षण उभरने लगते हैं और 6 दिन पूर्व से लेकर 3 सप्ताह तक ऐसा संक्रमण काल रह सकता है। रोग का जो प्रसार है, जो स्प्रेड ऑफ डिजीज है, वो आपकी, जैसा कि मैंने बताया कि ये एक छूत की बीमारी है, तो ये कई कारणों से फैल सकती है। जैसे जब रोगी खांसे या छींके तो लाखों की संख्या में उनके छींक के माध्यम से या खांसने के माध्यम से इसके जीवाणु वातावरण में फैल जाते हैं और रोग का प्रसार करते हैं। इसी प्रकार से रोगी के इधर उधर थूकने और नाक के स्राव को यहाँ वहाँ पहुँचने से भी यह रोग फैल सकता है। तीसरा, रोगी के बर्तन, कपड़े, रुमाल, तौलिया या अन्य वस्तुएं जो उसके प्रयोग में लाई गई हैं, उन्हें बिना विसंक्रमित किए यदि स्वस्थ व्यक्ति उसका प्रयोग करता है तो वह इस रोग का शिकार हो सकता है। इसी प्रकार रोगी व्यक्ति के झूठे गिलास में पानी पीने या झूठा भोजन करने से भी यह रोग फैल सकता है और रोगी व्यक्ति के प्रत्यक्ष संपर्क में आने से तो यह फैलेगा ही फैलेगा, तो उसके साथ उठने, बैठने, सोने, टहलने आदि से भी ये रोग फैल सकता है। तो ये हैं इसके कई कारण। इस रोग के लक्षण रोगी में सामान्य सर्दी, जुकाम, खांसी की बातें ही दिखाई देते हैं। नींद नहीं आती है, खाना भी नहीं अच्छा लगता, कमजोरी आने लगती है और रोगी को आलस का अनुभव होता है। हल्का बुखार रहता है जो 102 डिग्री फ़ारेनहाइट से नीचे रहता है। भूख मर जाती है, छींकें आने लगती है, खांसी आती है और दिन की अपेक्षा रात्रि में यह खांसी का दौरा अधिक उठता है। रनिंग नोज होने लगती है, यानी नाक बहने लगती है। सांस लेने में तकलीफ होती है और इस स्थिति को कैटरल स्टेज भी कहते हैं। 8 से 10 दिन बाद रोग काफ़ी बढ़ जाता है, जिसमें अनियंत्रित खांसी के दौरे पड़ने लगते हैं। खांसते समय रोगी की आंखें लाल हो जाती है, मुंह तथा होठ नीले पड़ जाते हैं, आंखों का कंजक्टिवा में रक्तस्राव होने लगता है। अधिक खांसने से पसलियों पर जोर पड़ता है और कई बार उनमें फ्रैक्चर भी हो जाता है। जो फुफ्फुस यानी फेफड़ों का जो आवरण होता है, प्लूरा होती है, उसके भी फटने का डर रहता है और न्यूमोथोरेक्स नामक रोग हो जाता है। सूखी खांसी होने के कारण गले से श्लेष्मा का स्रावण नहीं हो पाता और दस्त होने लगते हैं और कई बार रोगी को उल्टी भी होने लगती है। बचाव के जो उपाय हैं, जो प्रिवेंटिव मेजर्स हैं, वो डिप्थीरिया के तरह से ही हैं कि सबसे पहले रोग की पहचान होते ही रोगी का पृथक्करण कर देना चाहिए, आइसोलेशन में उसको रखना चाहिए। दूसरा, अस्पताल ले जाकर कुशल और अनुभवी चिकित्सक से उसका इलाज करवाना चाहिए और रोग के निदान हेतु तुरंत उपचार प्रारंभ कर देना चाहिए। इसी प्रकार से रोगी बालक को कम से कम 2 से 3 सप्ताह तक स्कूल नहीं भेजना चाहिए और न ही सार्वजनिक स्थानों जैसे पार्क, खेल आदि के मैदानों में अन्य बालकों के साथ खेलने की अनुमति नहीं देनी चाहिए।
रोगी को भीड़ भाड़ वाले स्थानों पर नहीं जाने देना चाहिए और रोगी के कमरे, वस्त्र, पेंसिल, खिलौने और अन्य उपयोग में ली गई वस्तुओं को अच्छी तरह से लगातार विसंक्रमित करते रहना चाहिए। नियमित रूप से उसका विसंक्रमण होना चाहिए। पर्ट्यूसिस का टीका या whooping कफ का जो टीका है वो अधिक प्रभावशाली है। WHO तथा रोग नियंत्रण और बचाव केंद्र के प्रस्ताव द्वारा इस टीके से सन 2002 में 5000 लोगों की जान बचाई जा सकी थी। अगर व्यक्ति अधिक गंभीर होता है, बच्चा अधिक गंभीर होता है, तो उसे एसेल्युलर पर्ट्यूसिस का टीका लगाया जाता है। तो प्रतिरक्षण की जब हम बात करते हैं तो समय से डीपीटी का वही टीका लगाकर बालकों को इस रोग से बचाया जा सकता है। टीकाकरण से इस रोग में काफ़ी हद तक कमी आई है, यानी बहुत इफेक्टिव टीका है ये। डीपीटी का टीका जो है वो मृत बैसिलस से तैयार किया जाता है। जैसे पोलियो में तो लाइव जीवाणु होते हैं, जीवित जीवाणु होते हैं, इसमें मृत बैसिलस से तैयार इस टीके को किया जाता है। ये टीका 1.5 माह से शुरू करके 9 माह की उम्र तक 3 खुराक में दिया जाता है और 2 टीकों के बीच में 1 माह का अंतराल रहता है। तो यदि पहला टीका 1.5 माह में दिया गया है तो दूसरा टीका 2.5 माह में और तीसरा टीका 3.5 माह में लगेगा। और जो इसके बाद जो बूस्टर डोज है वो 2 वर्ष में और 5 वर्ष की आयु में लगती है। 2 बूस्टर डोज लगती है, पहली 2 वर्ष कंप्लीट होने पर और दूसरी बूस्टर डोज 5 वर्ष पूर्ण होने पर यह टीका दिया जाता है। लेकिन विशेष परिस्थिति में, जैसे जब समुदाय और समाज में यदि काली खांसी फैली हो तो डीपीटी का टीका नवजात शिशु को 1 महीने की उम्र में ही लगा देना चाहिए। ये टीका मांसपेशियों में लगाया जाता है। ठीक है, जैसे कि आपको मालूम होगा पोलियो, जिसके बारे में हम आगे के चैप्टर्स में पढ़ेंगे, तो पोलियो का जो टीका है वो ओरल वैक्सीन है, उसको मुंह में दिया जाता है और 2 ड्रॉप्स उसमें पिलाई जाती है जीवित वैक्सीन इसकी जीवाणुओं की, और उसके माध्यम से हम आज भारत इस स्थिति में आ गया है कि पोलियो का लगभग उन्मूलन हमारे देश से हो चुका है। तो यहाँ पर जो पर्ट्यूसिस है या whooping कफ है, इसका टीका मांसपेशियों में इंजेक्शन के माध्यम से दिया जाता है। इस टीके से बालक में जीवन पर्यंत रोग प्रतिरोधक क्षमता उत्पन्न नहीं होती है। ये टीका सिर्फ 3 से 6 वर्ष तक की उम्र तक ही प्रभावशाली रहता है। जो माएं अपनी शिशु को स्तनपान कराती है उनमें रोगों से लड़ने की अधिक शक्ति होती है, इसलिए उन बच्चों में भी यह रोग आपको कम दिखाई देगा। तो स्तनपान कराना आवश्यक है। और जब हम इस टीके की तीनों डोज लगा देते हैं तो 3 से 6 वर्ष तक अगर बच्चा बच जाता है तो बड़े होने पर इस रोग के होने की संभावना निरंतर घटती जाती है। जब इसके उपचार की हम बात करते हैं, इसके ट्रीटमेंट की बात करते हैं, तो काली खांसी के उपचार में जिस एंटीबायोटिक दवाई का प्रयोग मुख्य रूप से किया जाता है उसका नाम है एरिथ्रोमाइसिन। ठीक है, एरिथ्रोमाइसिन का या एजिथ्रोमाइसिन का प्रयोग इसमें किया जाता है। जैसे आपने देखा था डिप्थीरिया में पेनिसिलिन का उपयोग किया जाता है, उसी प्रकार से whooping कफ में एरिथ्रोमाइसिन या एजिथ्रोमाइसिन का प्रयोग किया जाता है एज अ एंटीबायोटिक। इसकी जो जांच है, डायग्नोसिस है, वो नाक और गले के स्त्राव द्वारा होती है। पॉलीमरेज श्रृंखला प्रतिक्रिया और सेरोलॉजिकल विधि तथा बॉर्डेड गेंगू माध्यम द्वारा स्वाब की जांच की जाती है और इन तीनों जांचों से यह पता लगाया जाता है कि रोगी काली खांसी से पीड़ित है या नहीं। रोग हुए, लेकिन यदि रोग हुए 3 सप्ताह से ज़्यादा हो गया है तो कल्चर और डीएफए से काली खांसी के जीवाणुओं का पता नहीं चल पाता। सिर्फ पीसीआर ही ऐसी जांच है जिससे कि यह पता चलता है कि रोगी काली खांसी से ग्रसित है। आपने अभी भी नाम सुना होगा पीसीआर का, सीटी पीसीआर का, जो कि कोरोना की जांच के लिए किया जा रहा है। इसी टेस्ट के माध्यम से हम
बच्चे के पर्ट्यूसिस के होने का भी पता लगा सकते हैं। यदि वयस्कों या किशोरों को यह रोग हुए काफी महीने हो गए हों और रोगी व्यक्ति ने किसी प्रकार की किसी दवाई का सेवन नहीं किया हो, तो उसके रक्त के सीरम को लेकर के उसकी जांच की जाती है और यह पता लगाया जाता है कि रोगी के रक्त में उस रोग से लड़ने की क्षमता यानी एंटीबॉडीज उत्पन्न हो गई हैं अथवा बोर्डेटेला पर्ट्यूसिस के दूसरे अवयव रक्त में उच्च मात्रा में उपस्थित हो गए हैं। इस स्टेज तक पहुंचते पहुंचते रोग काफी संक्रामक हो जाता है तथा रोगी व्यक्ति अनेक रोगों तक इस रोग को पहुंचा चुका होता है। इसीलिए यह आवश्यक है कि वयस्कों और किशोरों को भी इस रोग से बचाव हेतु टीका अवश्य लगवा लेना चाहिए। गर्ल्स, आप इसमें देखिए, जिन भी हम बात कर रहे हैं डिप्थीरिया की करें चाहे हम इस व्हूपिंग कफ की करें, इनके टेस्टिंग और इनके जो फैलाव है ये सब उसी प्रकार का है जैसा कि अभी जो हमारे विश्व में जो महामारी चल रही है, पेंडेमिक जो चल रहा है कोरोना का, उसी के समान है। तो हम ये प्रिकॉशन भी इनके जो तरीके हैं वो सारे कोरोना के समान ही हैं। तो ये हमारे लिए कोरोना नई चीज़ नहीं है। इस तरह के रोगों से, इस प्रकार के रोगों से हम पहले भी रूबरू होते रहे हैं। हालांकि कोरोना अधिक घातक सिद्ध हुआ है और कई लोगों की मृत्यु का कारण बना है, लेकिन हम इसकी प्रारंभिक जानकारी हम इन डिप्थीरिया और व्हूपिंग कफ के माध्यम से भी कर सकते हैं। दैट्स ऑल अबाउट व्हूपिंग कफ। नेक्स्ट क्लास में एक नए रोग के साथ में उपस्थित होंगे, नए रोग की जानकारी के साथ उपस्थित होंगे। तब तक के लिए गुड बाय।